हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। आज की इस वीडियो में दोस्तों आपको ट्रांसफार्मर की हमिंग साउंड को बिल्कुल ही ख़त्म करके दिखाने वाला हूं। अगर दोस्तों आपके पास भी इस तरीके के लोकल ट्रांसफार्मर हैं और उसमें काफ़ी तेज़ हमिंग होती है, जब आप खुद का अपना होम थिएटर वगैरह बनाते हैं तो उसमें आप इस तरीके के लोकल ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते हैं, तो वहाँ पर दोस्तों आपको पता चलता है कि हमिंग की साउंड कितनी आ रही है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों आपको हमिंग की साउंड को बिल्कुल ही ख़त्म करना सिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको मैं 220 वोल्टेज में इसको लगाकर दिखाता हूं और इसकी हमिंग की साउंड आपके सामने लाता हूं। तो सबसे पहले मैंने यहां पर एक्सटेंशन बोर्ड को ले लिया है और यहां पर दोस्तों 220 वोल्टेज में कनेक्ट करते हैं इसके वायर, और देख सकते हैं कितनी तेज हमिंग कर रहा है। आई होप फ्रेंड्स आपने सुना होगा कि कितनी तेज इसमें हमिंग की साउंड आ रही है, जो कि काफ़ी दिक्कत करती है। अब दोस्तों आपको इसकी हमिंग की साउंड को बिल्कुल ही ख़त्म करना सिखाने वाला हूँ। इसके लिए आपको सबसे पहले इस ट्रांसफार्मर के बाहर की जो इस तरीके का पैनल लगा हुआ रहता है इसमें टीन का, तो इसको आपको इस तरीके से खोल लेना है। तो यहाँ पर लॉक बने हुए रहते हैं और इस तरीके से रिमूव हो जाता है। तो फ्रेंड्स काफ़ी आसान है इसको खोलना, और इस तरीके से जो मेन ट्रांसफार्मर है इस तरीके से बाहर आ जाता है। तो इसकी आवश्यकता हमें फ़िलहाल नहीं है दोस्तों, इसको हम साइड रख देंगे। और इन्होंने टीन के अंदर से दोस्तों कागज़ का इस्तेमाल किया है इस तरीके से, तो इसकी फ़िलहाल आवश्यकता नहीं है। हमें चाहिए दोस्तों मेन ट्रांसफार्मर। इसमें आपको देखने को मिल रहा होगा जो हमिंग की साउंड दोस्तों किस तरीके से आती है आपको बता दूं। इसमें दोस्तों गैप वगैरह रह जाता है और पत्तियाँ अच्छी तरीके से टाइट नहीं होती हैं, देख सकते हैं। तो जिसके कारण दोस्तों हमिंग करता है। जो कंपनी वाले ट्रांसफार्मर होते हैं उनमें दोस्तों ये जो कंपनियां होती हैं वो ग्लू का इस्तेमाल करती हैं इनको जोड़ने के लिए, जिससे दोस्तों हमिंग नहीं होती है। लेकिन ये लोकल ट्रांसफार्मर है, इसको ऐसे ही बना दिया जाता है बिना किसी ग्लू के। तो हम दोस्तों इसको जो इसकी कोर है इसको चिपकाने वाले हैं ताकि दोस्तों हमिंग की साउंड ना आए। तो जहाँ जहाँ पर दोस्तों गैप लग रहा है वहाँ पर आपको एमसील का इस्तेमाल करना है। जी हाँ दोस्तों, पूरे में एमसील नहीं लगानी है, सिर्फ आपको वहीं पर ही लगानी है जहाँ पर आपको गैप वगैरह देखने को मिल रहा है या पत्ती थोड़ी सी ढीली हो रखी है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा गैप वगैरह देखने को मिल रहा है, तो इसी जगह में आपको लगाना होगा। तो पूरे में नहीं लगाना है वरना हीटिंग वगैरह का इशू बना रहता है। हीटिंग वगैरह दोस्तों बाहर नहीं जा पाते, जिसके कारण ये ख़राब भी हो सकता है। आपको थोड़ा थोड़ा ही इस्तेमाल करना है। तो ये एमसील तो दोस्तों काफ़ी नई है, लेकिन मेरे पास पुरानी एमसील भी पड़ी हुई है जिसमें से दोस्तों थोड़ा यूज हुआ है, लेकिन यही काम में आ जाएगी। तो वेस्ट वगैरह नहीं करना चाहिए दोस्तों। तो पहले इसी को ख़त्म कर लेंगे, अगर इसके अलावा भी आवश्यकता पड़ी तो हम इसका इस्तेमाल करेंगे। तो इनको रखते हैं साइड में। एमसील को इसमें लगाने से पहले आपको एमसील को अच्छी तरीके से मिक्स करके लगाना होगा।
तो फाइनली फ्रेंड्स हमने इसमें अच्छी तरीके से एमसीएल को लगा लिया है। अब इसके सूखने का इंतजार करना होगा। आपको पूरे में एमसीएल नहीं लगानी है, जहाँ जहाँ पर आवश्यकता है वहीं पर ही लगानी है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा वक्त हो चुका है और ये अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। अब हम इसको इसके बाहर वाली ढक्कन में फिट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको भी करना है। तो मैंने आपको कहा था कि पूरे में एमसीएल नहीं लगानी है, सिर्फ वहीं पर ही लगानी है जहाँ पर आवश्यकता है। तो इस तरीके से, और काफ़ी पतली लेयर लगाई है। और इस तरीके से दोस्तों हम इसके ऊपर वाले पैनल को इसमें लगा लेते हैं। तो इस तरीके से आपको भी करना होगा। और इसके ऊपर वाले जो पैनल है इसको इस तरीके से लगा कर आपको इसमें इसके लॉक को लगाना होगा इस तरीके से। तो काफ़ी आसान होता है दोस्तों। तो इससे पहले भी दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें आपको मैंने पूरे में एमसीएल लगाकर दिखाया था, लेकिन दोस्तों उतना सक्सेस नहीं रहा। लेकिन उसमें से भी हमिंग साउंड नहीं आ रही थी। कई सारे भाइयों ने भी कमेंट किया था कि ये हीटिंग हो जाएगी इसमें ज़्यादा, तो ख़राब भी हो सकता है। तो दोस्तों उतना तो नहीं चलाओ, आप चाहे तो वीडियो को देख सकते हैं, आई बटन में आपको लिंक दे दूंगा। लेकिन दोस्तों ये 100% वर्किंग है, आप ट्राई कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों 220 वोल्टेज का एक्सटेंशन बोर्ड। और यहाँ पर आपको लगाकर दिखाता हूँ इसमें। तो यहाँ पर अभी करंट आ रहा है, एसी करंट। तो हमिंग वगैरह आप सुन सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी कम हमिंग आ रही है, मतलब बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है। पहले कितनी आ रही थी और आप देख सकते हैं कितनी आ रही है। और वोल्टेज आप देख सकते हैं यहाँ पर, आपको फेक वगैरह नहीं लगना चाहिए, बिल्कुल रियल है दोस्तों। वोल्टेज भी आ रही है इसमें से, लगभग देख सकते हैं 15 वोल्टेज एसी में। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी ट्रांसफार्मर को घर में ही इसकी हमिंग साउंड को सही कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी कर सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।